मैंने एक वीडियो बनाई थी भाई, लाइक मणिपुर के अंदर बम ब्लास्ट हुआ और 2 बच्चों की मौत हो गई। उस पर मुझे लोग क्या बोल रहे हैं कि तू भाई तू किसकी साइड है, यहाँ से चला जा, हैं तेरे को ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। तो भाई मुझे प्रॉब्लम इस बात से नहीं हो रही है कि मैं यहाँ पर हूँ, मुझे इस बात की प्रॉब्लम हो रही है कि यहाँ पर भाई 2 बच्चे सो रहे थे और उनको बम ब्लास्ट में उड़ा दिया गया। मैं ये बात लोगों को बताना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ तुम इस वीडियो को शेयर करो और बताओ कि भाई मणिपुर के अंदर क्या हो रहा है, जिससे और लोगों को भी पता चले, हैं। लेकिन तुम मुझे बोल रहे हो कि यहाँ से चला जा। वाई भाई वाई, क्यों चला जाऊँ भाई मैं, हैं। मैं बता रहा हूँ, कोई गलत हेट तो नहीं फैला रहा ना किसी के बीच में, हैं। मैं इतना चाहता हूँ कि उन लोगों के बारे में बात हो, हैं। और अपडेट के लिए भाई फॉलो प्लीज़।